बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नींद में खराटों का 100% हल। जिन लोगों को नींद में खराटों का मसला रहता है उनके लिए ये नुस्खा बहुत ज़बरदस्त है। सरसों का तेल नाक में डालें, खराटों का बेहतरीन इलाज है। सरसों के तेल को ड्रॉपर में डाल लें, फिर इससे रोज़ाना रात को सोते वक्त 4 से 5 कतरे एक एक करके नाक में डालें। यकदम ना डालें, सिर्फ सरसों का तेल डालना है, कोई और नहीं। कुछ अरसे में खराटे ख़त्म हो जाएंगे इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।